अस्सलाम वालेकुम। ये एक बच्चे की एक जीप मेरे पास आई है ठीक होने के लिए। इसके काफ़ी चीज़ें डैमेज थी इसकी। एक तो इसके यहाँ से ये टू क्रैक हुए थे, नट बोल्ट टाइट किए हैं इसके। उसके बाद हैंडल टूटा हुआ था इसका, ये इसका हैंडल टूटा हुआ था। हैंडल इसको नया लगा देंगे हम। आप काम चेक करें हमारा। पहले वाला हैंडल ज़रा कमज़ोर था, ये अच्छे वाला हैंडल लगा दिया हमने। चेक करें आप, मजबूत काम हो गया कस्टमर का।